हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक न्यू वीडियो लेकर आया हूँ। ये ओला कंपनी का स्कूटी है। इसका पिछला टायर खराब हो गया। चलिए इसको न्यू टायर कैसे फिट किया जाता है ये चीज़ बताते हैं। ये एल रिंच है 6 नंबर। पहले ढीला करेंगे। छः नट को हम आसानी से ढीला करेंगे। पहले पाँच पाँचों नट को पहले ढीला करेंगे। बिल्कुल आसानी से खोलेंगे। धीरे धीरे करके सब नट खोलेंगे। ये 5वां नट खोलने जा रहे हैं। खुल गया है। अब टायर को बाहर निकालेंगे। देखिए टायर आसानी से खुल गया है। खोलेंगे। टायर का बीट तोड़ेंगे। एक साइड का टूट गया है और दूसरा साइड का तोड़ने जा रहा है। टायर लीवर से टायर को खोलेंगे। बिल्कुल आसानी से खोलेंगे। टायर खुल गया है। अब टायर को बाहर निकालेंगे। टायर को बाहर निकालेंगे। ये सीएट कंपनी का न्यू टायर है और टायर का साइज है 110 80 12 करते हैं। जब भी फिट करेंगे एरो को देख के सीधा उल्टा बिल्कुल आसानी से फिट करेंगे। अब ऊपर वाला टेलीवर से बैठाएंगे। बिल्कुल आसानी से बैठाएंगे। टायर बैठ गया है। अब इसमें हवा डालेंगे। इसमें 35 पॉइंट प्रेशर डालें। चलिए अब चक्का को फिट करते हैं। बिल्कुल आसानी से फिट करेंगे। इसको फंसाएंगे। और जब भी बोल्ट फंसाएंगे सामना सामने फंसाएंगे। तीसरा बोल्ट फंसाएंगे। चौथा बोल्ट फंसाएंगे। 5वां बोल्ट फंसाएंगे। करके कसेंगे नट को। जब भी कसेंगे सामना सामने कसेंगे। अब इसका फाइनल टाइट करेंगे। न्यू टायर अच्छे से फिट हो गया। बताइए मैं वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइए।